ये पौधा है दोस्तों बांसा, इसे अड़ूसा भी बोलते हैं। इसकी कई क्वालिटी होती है, सफेद फूल का, एक काले फूल का होता है बांसा। तो इसका इस्तेमाल खांसी में बहुत शानदार होता है। खांसी के जो मरीज होते हैं कि जो खांसी हो जाए, ये कहीं पे भी उग जाता है। यूँ ऐसा नहीं है कि इसको जो है ना बोया जाए, ये कहीं पे भी उग जाता है और खांसी में इसका बहुत शानदार रिजल्ट होता है। और इसके अलावा जैसे किसी को सूजन आ जाए, कहीं पे भी सूजन हो जाए, तो इसके पत्ते और जो है ये बांसे के पत्ते लें और बेरी के पत्ते लें और जो है ना आपके आकाश बेल, अमर बेल होती है, अमर बेल के पत्ते वो लें एक एक मुट्ठी, और इनको पका के थोड़ा सा नमक डाल के पानी में पका के और उससे अगर धारा देते हैं ना तो बहुत फायदा करता है। वरम उतर जाता है, दर्द खत्म हो जाता है। किसी को सूजन आ गई, दर्द हो रहा है, सूजन आ गई, तो उसमें इसके जो है ना भोपारा लगा के और जो है ना पानी से सेक करते हैं, इसको पका के, तो बहुत अच्छा काम करता है। और इसके फूलों का जो है ना वो निकाल के और इसके पत्तों से भी खांसी में ये बहुत अच्छा फायदा करता है। जिसको कफ जमी हुई होती है वो कफ निकल जाती है इससे। ये कफ के लिए बहुत सर, कफ के लिए कैसे के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बहुत कैसे करेंगे? इसके पत्ते या फूल? इसके फूल भी इस्तेमाल कर सकते हैं और पत्ते भी इस्तेमाल कर सकते हैं। शहद में मिला के बहुत बढ़िया काम करता है। जैसे ये पत्ते हैं, उनका जोशांदा बना लो, जोशांदा बना के मतलब पानी में पका के, और जब पानी आधा रह जाए तो उसको इस्तेमाल कर लो, तो खांसी में काम करेगा ये।